الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم آج کے اس اجلاس میں مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے جس عنوان پر اظہار خیال کرنا ہے وہ عنوان ہے کہ اپنے گھروں کا ماحول ہم اسلامی کیسے بنائیں دیندار کیسے بنائیں اس سلسلے کی سب سے پہلی اور بنیادی بات جو ہم اور آپ کو سمجھنی چاہیے وہ یہ کہ کیا ہمیں اپنے گھروں کو دیندار بنانے کی ضرورت ہے اسلام کی تعلیمات میں ان کو رنگنے کی ضرورت ہے کیا دین ہماری ضرورت ہے کیا دین سے ہماری اور آپ کی دنیا کا فائدہ ہونے والا ہے ہمارے اور آپ کے سماج کا بھلا ہونے والا ہے ہمارے اور آپ کے خاندان قبیلے کا بھلا ہونے والا ہے اس بنیادی مسئلے کو سب سے پہلے ہم اور آپ کو حل کرنا پڑے گا اس لیے کہ اگر ہماری اور آپ کی زندگی میں ہمیں اس کا ادراک ہو ہمیں پتا ہو کہ دین ہماری واقعی معنوں میں ضرورت ہے تو پھر اس دین کو ہم اپنی انفرادی زندگی میں بھی اپنائیں گے اپنے گھر بار میں بھی ہم اس دین کو لاگو کریں گے دینی تعلیمات کو اپنائیں گے اور جہاں جہاں ہمارے لیے ممکن ہوگا ہمارے اور آپ کے سماج میں بھی اس دین کی اچھی تعلیمات کو ہم عام کرنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں گے اگر ہمیں اس کی ضرورت کا احساس نہ ہو اس کا فائدہ ہمیں معلوم نہ ہو اس کے چھوڑنے کے نقصان کا ہمیں اگر پتہ نہ ہو تو پھر آدمی جس چیز کی قدر و قیمت نہیں جانتا اس کے پیچھے نہ اپنا وقت نہ اپنا پیسہ نہ اپنی محنت نہ اپنی توجہ ضائع کرنا پسند کرتا ہے اس لیے بھائیو سب سے پہلے ہمیں یہی سمجھنا پڑے گا کہ کیا اس دین کی ہمیں اور آپ کو ضرورت ہے اور اگر ہم اس سوال کا جواب کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں جاننا چاہیں تو قرآن و سنت ہم اور آپ کو اس کے جواب دو طرح سے دیتے ہیں ایک تو یہ جواب ہم اور آپ کو ملتا ہے کہ دیکھو تم اس دنیا میں اس دنیا کے لیے نہیں بھیجے گئے ہو تمہیں آخرت میں کامیابی اور کامرانی حاصل کرنے کے لیے یہاں کھیتی کرنے کے لیے بھیجا گیا تم رہتے یہاں ہو بستے یہاں ہو سوتے جاگتے کھاتے پیتے چلتے پھرتے یہاں ہو لیکن نہ تمہارا جاگنا یہاں کے لیے نہ سونا یہاں کے لیے نہ چلنا یہاں کے لیے نہ پھرنا یہاں کے لیے تم رہتے یہاں ہو لیکن اصل میں تمہاری زندگی تمہاری اپنی آخرت کے لیے تمہیں اس دنیا سے واپس لوٹ کر جانے کے بعد اللہ تعالیٰ کی جہنم سے بچ کر جنت میں جانا ہے اور اگر یہ منزل تمہیں پانی ہے تو پھر تمہیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اس منزل تک پہنچانے کا راستہ ایک ہے اور صرف ایک ہے اور وہ راستہ یہ ہے کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین پر عمل کرتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہو جاؤ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ تمہیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ تمہیں موت آئے تو اس حالت میں آئے کہ تم اسلام پر عمل پیرا ہو دین پہ عمل پیرا ہو کہ تمہاری اپنی آخرت کی کامیابی اور کامرانی کا دار و مدار تمہارے اپنے دین پر اللہ تعالیٰ نے رکھا
एक तो ये जवाब मिलता है कि दीन की जरूरत इसलिए है कि हमारी और आपकी इस दुनिया की जो हकीकी कामयाबी वो आखिरत की कामयाबी और उस कामयाबी का दारो मदार इसी दीन पर है, इसलिए हमें अपनी जिंदगी में दीन को अपनाने की जरूरत है। लेकिन मेरे भाइयों, कुरान मजीद में हमें दूसरा इस सिलसिले का हवाला जो मिलता है वो ये कि अल्लाह ने फरमाया इन हादल कुरान यहदी लिल्लती हिया अक्वम, ये कुरान उस रास्ते की तरफ रहनुमाई करता है जो रास्ता सबसे ज्यादा सीधा है, सबसे ज्यादा सच्चा है, अच्छा है। इसका मतलब क्या हुआ मेरे भाइयों? मुख्तसर अल्फाज में आप यूं समझ लीजिए, ये दीन हमें आखिरत का बंदा बनाने से पहले इस दुनिया के अंदर एक मिसाली और अच्छा इंसान बनाता है, हमें और आपको एक मिसाली इंसान बनाता है, एक ऐसा इंसान कि वो जहां रहेगा अपनों के लिए, परायों के लिए, दोस्तों के लिए, दुश्मन के लिए, करीब के लिए, दूर के लिए, इस दुनिया के इंसान तो इंसान है, इस दुनिया के हर मखलूक के लिए बाईस खैर होगा, बाईस रहमत होगा, इसकी तरफ से दुनिया का भला होगा, इसकी तरफ से दुनिया को नफा पहुंचेगा, इस इंसान की तरफ से दुनिया का कभी कोई नुकसान नहीं होगा। ये दीन एक शौहर को मिसाली शौहर बनाता है, ये दीन एक औरत को, एक बीवी को एक मिसाली बीवी बनाता है, ये दीन औलाद को ऐसी मिसाली औलाद बनाता है जो औलाद अपने वालिदैन की खिदमत को उनके बुढ़ापे में भी, उनकी मजबूरी में भी, उनकी मोहताजी में भी, उनकी खिदमत करने को अपने लिए बाईस इज्जो शरफ मानता है। ये दीन वालिदैन को ऐसे जिम्मेदार वालिदैन बनाता है जो अपने बच्चों के बारे में अपने मरते दम तक फिक्रमंद रहते हैं कि ये बच्चा अच्छा बाप भी बने, अच्छा बेटा भी बने, अच्छा भाई भी बने, समाज का एक मिसाली इंसान भी बने। ये दीन समाज के लोगों को सिखाता है कि तुम अगर इस दीन पे अमल करोगे तुम्हारे समाज से कत्ल खून रेजी का खातिमा होगा, तुम अगर इस दीन पे अमल करोगे तुम्हारे समाज से शराब वगैरह के नशे की लत छूट जाएगी, तुम्हारे समाज में इज्जतें महफूज रहेंगी, तुम्हारे समाज में लोगों का माल महफूज रहेगा, तुम्हारे समाज में तुम्हारे अपने लोगों के अपने अधियान महफूज रहेंगे। इस्लामी शरीयत हम और आपको ये जवाब देती है कि हमारी और आपकी जिंदगी में इस दीन की जरूरत इसलिए है कि ये दीन हमारी अपनी आखिरत से पहले हमारी और आपकी दुनिया को संवारता है, हमारे और आपकी दुनिया को मिसाली बनाता है। इसीलिए भाइयों, आप ये बात नोट करके देख लो, इस इस्लाम ने आखिरत के ताल्लुक से जो वादे किए वो आखिरत में लोग देखेंगे, लेकिन दुनिया के सिलसिले में इस्लाम ने जो वादा किया ये वादा दुनिया वालों ने देखा। वो मक्का के बद्दू थे, वो जाहिल थे, गंवार थे, बद तहजीब थे, दुनिया की पिछड़ी कौमें में उन कौमों में उनका शुमार होता था। रूम और ईरान के सरदार तो सरदार हैं, उनकी नियाबत में गवर्नरी करने वाले गवर्नर तक इन अरब के जाहिलों को, बद्दुओं को कोई हैसियत नहीं देते थे। लेकिन 23 साल की मुद्दत में इस दीन ने लोगों को अंदर से ऐसे बदल दिया, इस कदर ज्यादा मिसाली इंसान बना दिया कि खुद न थे जो राह पर औरों के हादी बन गए, खुद न थे जो राह पर औरों के हादी बन गए। क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। ये दीन दुनिया वालों को ऐसी मिसाली कौम देता है जिस कौम का हर आदमी आसमान का दरख्शा सितारा हुआ करता है। मेरे भाइयों, भाइयों बात ये सामने आई कि हम और आपको इस दीन की जरूरत क्यों है? इसलिए इसकी जरूरत है कि ये दीन दुनिया और आखिरत दोनों जगह हमें ये कामयाब, मिसाली, बेहतर, सबके हक में नफा पहुंचाने वाला, शर का खातिमा करने वाला इंसान बनाता है। हम अपनी जगह खैर की निशानी बन जाते हैं। इस दीन के अंदर अल्लाह ताला ने इतना कमाल, इतनी खूबी रखी है, तो फिर सवाल ये पैदा होता है जो दीन हम और आपको इतना अच्छा बना सकता है, क्या उस दीन की हमारी और आपकी जिंदगी में जरूरत नहीं? क्या हमारे और आपके घर को उस दीन की तालीमात में रंगना चाहिए कि नहीं रंगना चाहिए? हमारे और आपके समाज में इस दीन की तालीमात को आम होना, फैलना नहीं चाहिए क्या? क्या इस दीन पर समाज के अंदर गुफ्तगू होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? भाइयों, यही वो बुनियादी वजह है कि जिसकी वजह से आज आपके सामने इस उनवान का इंतखाब हुआ कि हम और आप अपने घरों के माहौल को इस्लामी या दीनदार कैसे बना सकते हैं।
हम अपने घरों को कैसे मिसाली बना सकते हैं, कैसे हम और आप अपने घरों के माहौल को इस दीन की रहमतों बरकतों से मालामाल करके ये खुशगवार घराना, ये खुशगवार खानदान, ये खुशगवार सोसाइटी और मुआशरा कैसे बना सकते हैं, ये हम और आपको ये समझने की जरूरत है। भाइयों, इस सिलसिले में मैं आपके सामने सबसे पहली बात तो ये रखना चाहूंगा, अगर हम और आप ये सवाल करते हैं कि हम अपने घरों के माहौल को दीनदार माहौल कैसे दे सकते हैं, हमारे अपने घरों के माहौल को दीनदाराना माहौल कैसे बना सकते हैं, इसका सीधा और आसान सा जवाब यह है, दीन की जो बात सुनते हो ना उसे सिर्फ कानों तक न रख के दिल में बसाओ सबसे पहले, और जो चीज सीखते हो ना रोजाना तुम्हारी मेरी जिंदगी में सीखने के साथ अमल में इजाफा होते रहना चाहिए, जिन खराबियों से वाकिफ होते हैं ना रोजाना उनकी इसलाह होते चली जानी चाहिए। इसके लिए कोई फार्मूला नहीं अल्लाह के बंदो, सीधी सीधी बात यह है कि इस दीन की जिस बात का इल्म आपको होता है वो इल्म अमल में बदल जाए, जो चीज आपकी मालूमात में है वो आपके मामूलात में बदल जाए, जो आपकी जानकारी है वो जानकारी ना रहे वो आपके और आपकी सुबह शाम की फिक्रमंदी बन जाए, आप सुबह शाम इसी तालीम पे अमल करने वाले बन जाए। मुख्तसर अल्फाज में यूं कहिए कि अल्लाह तबारक व तआला का तक्वा इख्तियार कर लें, दीन जितना जानते हो उतने दीन पे अमल करना शुरू कर लें, आप जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे अल्लाह के फजल व करम से दीन आपके साथ आता चला जाएगा, और यही सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने किया। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हमारा तरीका ये था कि हम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कुरान मजीद की 10 आयतें सीखा करते, कुरान मजीद की 10 आयतों को जब सीखते तो उसमें जो इल्म होता वो हासिल करते, उन पे अमल कर लेते, जब 10 आयतों को इल्म और अमल के मरहले से गुजार लेते ना तो फिर उसके बाद जाकर हम फिर नई अगली 10 आयतें सीखा करते। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद कहते हैं कि इसी तरह हमने सारे कुरान को अल्लाह के नबी से लिया कि जो सीखा उस पर अमल किया, जो इल्म आया उसे अमल में ढाल लिया, ऐसे ही थोड़ा थोड़ा करके हमने सारे कुरान को अल्लाह के नबी से लिया है। दूसरे अल्फाज में मेरे भाइयों, हम अपने घरों के माहौल को इस्लामी कैसे बना सकते हैं, सहाबा का ये तर्ज अमल, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये उसलूब तरबियत हम और आपको बताता है कि जो सीखते हो उस पर अमल करना शुरू कर दो। कोई लंबा चौड़ा फलसफा नहीं, कोई लंबी चौड़ी तदबीर नहीं है, बहुत सीधी और सादा सी तालीम है कि जो जानते हो ना उसे मानते भी हो, और जो जानते और मानते हो ना उस पर अमल करने वाले बन जाओ, तुम्हारी अपनी जिंदगी खुद ब खुद संवरने लग जाएगी। भाइयों, ये तो एक आम बात हुई, लेकिन आज के इस खिताब में मैं चाहता ये हूं कि कुछ बुनियादी बातों की तरफ आपकी तवज्जो फेरूं, कि जिन बुनियादी बातों की तरफ हम तवज्जो देंगे तो शायद हो सकता है कि मेरे और आपके घर का ये जो माहौल है वो दीनदाराना हो जाए, वो इस्लामी तालीमात के रंग में रंग जाए। ऐसी कुछ बातें मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। भाइयों, सबसे पहली बात कि हम और आप अगर अपने घर को दीनदार बनाना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा। भाइयों, सबसे पहला काम ये है कि घर के सुधार के लिए आदमी को सबसे पहले बेहतर जोड़े का इंतखाब करना चाहिए। सही बीवी का इंतखाब करो और सही शौहर का इंतखाब करो। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कितने प्यारे अंदाज में बयान फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुनकहुल मरातुल अरबईन, चार बुनियादों पे लोग शादी किया करते हैं, औरत के माल को देखते हैं, उसके जमाल उसकी खूबसूरती को देखते हैं, उसके हसब व नसब को देखते हैं, और उसके दीन को भी देखा जाता है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया फज़फर बिज़ातिद्दीन, फज़फर बिज़ातिद्दीन, दीनदार औरत को हासिल करने में कामयाब हो गए ना, तरीबती अदाक, बड़ी खुशहाल तुम्हारी जिंदगी हो जाएगी, तुम्हारे घर का माहौल बड़ा मिसाली और खुशगवार हो जाएगा। भाइयों, देखो एक बड़ी हकीकत अल्लाह के नबी ने इस हदीस में बयान फरमाई, वो क्या है, आदमी अगर बीवी मालदार देख के शादी करे, माल उस वक्त तक खुशगवार लगता है जब तक औरत को झेलने और बर्दाश्त करने की नौबत ना आए। मालदार है लेकिन बद अखलाक बीवी है, खूबसूरत बीवी है लेकिन बद अखलाक है, शौहर की ना कदरी करती है, अच्छे खानदान की बेटी है लेकिन शौहर की इज्जत और तौकीर नहीं करती, आप बताओ माल फिर बेमाना होकर रह जाएगा, खानदान और कबीला बेमाना होकर रह जाएगा, उस औरत की खूबसूरती के बावजूद वो चेहरा आपके नजदीक नापसंदीदा होकर रह जाएगा।
वहीं अगर आपकी बीवी के अंदर दीनदारी हो, वो साहिब अखलाक हो, वो आपकी कदरदान हो, वो शोहर की फरमा बरदार हो, वो अपने घर की फिक्र करने वाली हो, उसकी रोशनी से घर मुनव्वर होता हो, दीनदार अगर बीवी होगी ना, तो फिर आप देखोगे फकर फाके में भी बड़ी खुशगवार जिंदगी तुम्हें नसीब होगी। ये तजरबा आप घरों में देखो जहां शादियां हुई हैं, ये इल्मी बातों में ना देखो, अमली सूरतों में जाकर देखो, उन घरानों में देखो जहां सिर्फ माल देखा गया, जहां सिर्फ खानदान देखा गया, जहां सिर्फ हसब व नसब देखा गया, आज उन घरों के अंदर क्या सूरत हाल है, क्या अमन है, सुकून है, चैन है, और सबसे बढ़कर ये कि क्या उन घरों के अंदर दीन है। मेरे भाइयों, अपने घरों के माहौल को सुधारना संवारना चाहते हो ना, सबसे पहले सही जोड़े का इंतखाब करो। और मैं कहना चाहूंगा, हमारे समाज की एक अजीब आदत है, लड़के के लिए लड़की ढूंढेंगे, दीनदार चाहिए, मदरसे की पढ़ी चाहिए, या फिर ये कि नमाजी रोजेदार चाहिए, और वहीं लड़की के लिए लड़का ढूंढने की बात होगी, दीनदारी का तज़किरा तक नहीं होगा। अल्लाह के बंदो, जिस तरह एक लड़का इसका हक रखता है कि उसे एक दीनदार बीवी मिले, एक लड़की का बराबर का यह हक है कि उसका शौहर भी उसे दीनदार मिले, उसे ऐसा शौहर मिले जो मुत्तकी हो, परहेजगार हो, जो उसके साथ मुआमलात अल्लाह ताला के दीन को सामने रख के करता हो, वो मोहब्बत अपनी करता हो लेकिन अल्लाह ताला की बंदगी के दायरे का हमेशा ख्याल रखता हो। ये बीवी का भी हक, ये लड़की का भी हक है, ये आपकी बेटी और बहन का हक है कि उसे शौहर भी अच्छा मिले। सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी ने यही तो कहा, इदा अताकुम मन तरदौन दीनहु व खुलुका फज़व्वजूह, तुम्हारे पास ऐसे लड़के का रिश्ता आए आपकी बेटी के लिए, आपकी अपनी बहनों के लिए, या आपके घर की किसी भी खातून के लिए जो दीनदार हो, साहिब अखलाक हो, उससे उसका निकाह करवा दो। क्यों? इल्ला तफालू, अगर तुमने ऐसा नहीं किया ना, तकुन फितनतुन फिल अर्द व फसादुन कबीर। अल्लाह के नबी ने कहा कि ऐसा नहीं करोगे तो जमीन में फितना व फसाद आम होगा, घरों में फितना व फसाद आम होगा, तुम्हारी अपनी जिंदगियों में फितना व फसाद आम होगा। भाइयों, सबसे पहली बात यह है कि आप अपने घर को दीनदार बनाना चाहते हैं, आप अपनी दीनदार बीवी का इंतखाब कीजिए। यह ख्याल ख्याल ही रह जाएगा कि आपका घर दीनदार हो जाए अगर आपने बीवी का सही इंतखाब नहीं किया। बहुत सारे हजरात ये कह सकते हैं, हमारी तो शादियां हो चुकी, अब क्या इंतखाब करेंगे? आप कह सकते हैं ना कि हमारे शौहर भी आ गए, हमारी बीवियां भी आ गईं, अब क्या इंतखाब करेंगे? मेरे भाइयों, इस्लामी शरीयत आपको ये बताती है, जोड़े का इंतखाब सही ना कर सके लेकिन जोड़े को सही करने की कोशिश अब भी आप कर सकते हैं, लेकिन ख्याल रहे इसमें एक दूसरे के साथ तालमेल हो, दोनों मिलके सोचें, दोनों मिलके बैठें, दोनों मिलके बात करें कि हमारी अपनी जिंदगियों का मकसद क्या है, जो जिंदगी हम जी रहे हैं क्या हम अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने समाज के लिए बेहतर इंसान बन पा रहे हैं? बगैर दीन के न तुम्हारी आखिरत संवर रही, न मेरी आखिरत संवर रही। मियाँ बीवी अगर आपस में मिल बैठ कर बात करें ना, तो इंतखाब गलत हुआ हो तो हुआ हो, लेकिन इख्तिताम इंशाअल्लाह बड़ा शानदार होगा अगर आपस में ताउन करने वाले बनकर निकल जाए। वल्मुमिनून वल्मुमिनात बादुहुम औलिया बाद, मोमिन मर्द आपस में एक दूसरे के वली हैं, करीबी हैं, नजदीकी हैं, एक दूसरे के खैर कहाँ हैं, ये आपस में एक दूसरे को नेकी का हुक्म देते हैं, बुराइयों से रोकते हैं, नमाज कायम करते हैं, जकात अदा करते हैं, वो युतीउन अल्लाह व रसूल, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत किया करते हैं। साथ मिलके चलो, साथ मिलके चलो। सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह के मौके पे रुखसती के वक्त पे जो दुआ पढ़ाई ना, जो दुआ अल्लाह के नबी ने सिखाई ना, उसमें एक बड़ा प्यारा लफ्ज अल्लाह के नबी ने सिखाया। अल्लाह के नबी ने फरमाया, बारकल्लाहु लका व बारक अलैक व जमा बैनकुमा फी खैर। अल्लाह के नबी ने कहा नए जोड़े को दुआ दो तो ये अल्फाज भी कहो, जमा बैनकुमा फी खैर, अल्लाह ताला खैर के किसी भी मामले में तुम दोनों को आपस में इकट्ठा रखे। ये रास्ता, यहां से आप अपनी बीवी को सुधार सकते हैं, यहां से आप अपने शौहर को सुधार सकते हैं। इस बात को सबसे पहले रखें, याद रखो मेरे भाइयों, आप अपनी नस्लों को दीनदार बनाना चाहते हैं, अपनी बेटियों के लिए, अपने बेटों के लिए, अपने घरों की अगली शादियों के लिए दीन को बुनियाद बनाकर रिश्तों का इंतखाब करो कि यहीं से इस्लाम आपके घरों के अंदर आएगा, यहीं से दीनदारी आपके घरों के अंदर आएगी। भाइयों, दूसरी बात जिसका ख्याल रखना चाहिए, जिससे हम और आपके घराने में दीनदारी आएगी, हमारे और आपके घराने इस्लामी या दीनदार बनेंगे, वो क्या है? याद रखना, माँ बाप को सबसे पहले कुदवा और नमूना बनना पड़ेगा।
माँ बाप को सबसे पहले खुद सुधरना पड़ेगा अगर वो चाहते हैं कि अपने घर के माहौल को सुधारें। ये बहुत ही ज्यादा गलत रवैया है कि माँ बिस्तर पे लेटी रहती है और बेटी को आवाज दे कि बेटी उठ जा, बेटी जा, फुला काम कर, फुला काम कर। नहीं होता ऐसे। बाप सोया रहे और कहे बच्चे जाओ नमाज जाकर आओ, जमात के साथ नमाज पढ़ो, फुला खराबी फुला खामी। बाप खुद गलत आदतों का आदी हो और चाहे बच्चे गलत आदतों से बच जाए, नहीं हो पाएगा। भाइयों याद रखो, इस दुनिया की मानी हुई हकीकत है, बच्चे सबसे ज्यादा अपने माँ बाप से मुतासिर होते हैं, सबसे ज्यादा अपने माँ बाप से मुतासिर होना चाहते हैं। आप अगर अपने घर को इस्लामी माहौल देना चाहते हैं, अपने आप को पूरे मुसलमान बनाओ, अपने आप के अंदर इस्लाम लाओ। आप अपने अंदर इस्लाम लाएंगे, आपका इस्लाम आपके अंदर से होके आपके घर के अंदर जाएगा। सुभान अल्लाह। एक अरबी शायर ने इसी हकीकत को बयान करते हुए कहा, इदा कान रब्बुल बैत बिततबली गारिबा फला तलूमन अल औलाद फीही अलर रक्स। कहा अगर बाप घर में ढोलक बजा रहा हो ना, उसके बच्चे अगर रक्स करने लगे, डांस करने लगे, तो बच्चों को कभी मलामत मत करना। बाप जैसा होगा बच्चे वैसे आएंगे। आप बेदीन हो, दीनदारी से आपका ताल्लुक ना हो, नमाज से आपका रिश्ता ना हो, आप झूठ बोलते हो, आप हराम कमाते हो, गलत आदतें आपके अंदर हो, आपके घर की खवातीन के अंदर दीनदारी ना हो, नमाज वक्त पे पढ़ती ना हो, बाकी सफाई का एहतमाम ना हो, आप चाहे आपके बच्चे मिसाली निकल जाएं, नहीं निकल पाएंगे अल्लाह के बंदो। मान के चलो कि तुम्हें अपने आप को बदलना पड़ेगा अगर आप अपने बच्चों को बदलना चाहते हैं। भाइयों एक तो ये कि कुदवा और नमूना बनना है, लेकिन दूसरा एक पहलू और भी आपके सामने रखता हूं। कुरान और सुन्नत मुझको और आपको ये भी बताते हैं, जब माँ बाप नेक होते हैं तो अल्लाह ताला माँ बाप की नेकियों का असर बच्चों में अल्लाह ताला दिखाता है। माँ बाप की नेकियों का समरा और फायदा अल्लाह बच्चों को अता करता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलीलुल कद्र सहाबी हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रदियल्लाहु तआला अन्हु, आपको पता है हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रदियल्लाहु तआला अन्हु रात में कियाम किया करते थे, तहज्जुद पढ़ा करते थे, और उनका अपना छोटा बेटा करीब में लेटा रहता था, तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रदियल्लाहु तआला अन्हु नमाज पढ़ते पढ़ते कहा करते थे, मिन अजली का या बुनई, मिन अजली का या बुनई, ऐ मेरे बेटे आज जो ये मेरी नमाजें हैं ना, इन नमाजों के पीछे जो मेरे मकासिद हैं, उनमें से एक बड़ा और अहम मकसद तू है मेरे बच्चे। मैं चाहता हूं कि मेरी इबादतों की बरकत अल्लाह तेरी जिंदगी में जाहिर करे। वो कहते वकान अबूहुमा सालिहा, और याद के तौर पर, दलील के तौर पर, हवाले के तौर पर हजरत मूसा व खिजर के उस वाकये का हवाला देते जिसमें अल्लाह ताला ने हजरत खिजर के जरिए ये गिरती दीवार को सहारा दिलाया था, सिर्फ इसलिए कि ये दीवार उन दो यतीम बच्चों के माल की हिफाजत कर रही थी जिन यतीम बच्चों के आबाओ अजदाद नेक थे। वकान अबूहुमा सालिहा, उनका बाप बड़ा नेक था। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद इसका हवाला देकर कहा करते थे, भाइयों याद रखो, न सिर्फ ये कि बच्चे खुदवा और नमूने के तौर पे आपसे मुतासिर होते हैं, बल्कि आपकी मेरी इबादतों की बरकत अल्लाह ताला बच्चों के अंदर दिखाता है। आपके मेरे बच्चों के अंदर हमारे और आपके अखलाक की, किरदार की, बंदगी की, इबादत की, हमारे और आपके तकवे की, तहारत की, पाकीजगी की अल्लाह ताला बरकत भी और इसके असरात भी अल्लाह ताला उनके अंदर उतारता है, दिखाता है। और इसके बरक्स अगर हमारी आदतें गलत, हमारा रवैया गलत, हमारा अंदाज गलत, तो फिर हमारे बच्चे कभी सुधर नहीं सकते, हमारा घर कभी संवर नहीं सकता। इस बात को हम और आपको याद रखना चाहिए। भाइयों तीसरी बात जो मैं आपके सामने कहना चाहूंगा वो ये, आप और मैं अगर अपने घरों के माहौल को दीनदार बनाना चाहते हैं तो जिन बातों पे मेहनत करनी चाहिए उनमें से एक बात ये भी है कि हमें नमाजों की पाबंदी करनी पड़ेगी। भाइयों हम और आप ये बात जानते हैं, आदमी मुसलमान होने के बाद, कलीमे का इकरार करने के बाद सबसे बड़े जिस रुकन का पाबंद होता है, जिसका मुकल्लफ होता है, वो रुकन ये है कि बंदा नमाजी हो, पंच वक्ता नमाजों का एहतमाम करे। मर्द हो तो बाजमात मस्जिद में हाजिरी, औरत है तो बाजमात मस्जिद में हाजिरी तो जरूरी नहीं, लेकिन पंच वक्ता नमाजें अपनी जगह पे उसे अदा करनी ही है। ये पंच वक्ता नमाजें हम पर फर्ज हैं, ये हम और आप जानते हैं। लेकिन मेरे भाइयों आज जो बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, ये इन नमाजों का एक और पहलू है अल्लाह के बंदे, वो क्या है? इन नमाजों में अल्लाह ताला ने एक बात यह भी रखी है कि ये नमाजें आपकी मेरी दुनिया को सुधारती हैं, आपकी मेरी इस्लाह में अपना किरदार अदा करती हैं।
नमाज आदमी को सुधार देती है, नमाज आपके घर को सुधार देती है, नमाज आपके घर को संवार देती है। देखो हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु मुत्ता इमाम मालिक की एक रिवायत में असर मरवी कि हजरत उमर अपने गवर्नरों को खत लिखा करते थे ना, तो एक मरतबा हजरत उमर ने खत लिखा तो उस खत में हजरत उमर ने क्या लिखा आपको मालूम? खलीफा का खत गवर्नर के नाम आप तवक्को क्या रख सकते हैं? हुकूमती मामलात होंगे, सियासी मामलात होंगे, माली मामलात होंगे, किसी की तकर्रुरी, किसी की माजूली का हुक्म होगा, आप यही सब चीजें होगी, या मुहासबा करेंगे कि तुमने इंसाफ को कायम किया कि नहीं किया, हकदार को हक दिलाया कि नहीं दिला, ये सारी बातें इसी की तो तवक्को होती है। गवर्नमेंट का ऑफिशियल लेटर उसमें क्या बात आप सोच सकते हैं? लेकिन आपको मालूम है हजरत उमर इब्ने खत्ताब ने उस खत में लिखा इन अहम उमूरिकुम इंदी अस्सलात, मेरी नजर में तुम्हारी जिम्मेदारियों में सबसे बड़ी और बेहतरीन जिम्मेदारी, सबसे अहम जिम्मेदारी तुम्हारी अपनी नमाज है। इसलिए कि जो आदमी नमाज की हिफाजत करता है वो दूसरी चीजों की भी हिफाजत करेगा, और जो नमाज को जाये कर लेता है वो बकिया चीजों को भी जाये कर लेगा। मेरे भाइयों आइए मैं आपके सामने इस नमाज का एक राज रखना चाहता हूँ। देखो कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने एक बड़ी बात बयान फरमाई का فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاه واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا। इस आयत की तफसीर करते हुए अहले इल्म ने कई नुकात लिखे, उनमें से एक नुक्ता ये भी लिखा, नौजवान हमसे कभी कभार सवाल करते हैं, हम ख्वाहिशात से बचना चाहते हैं, जवानी है, जज्बात हैं, माहौल में हर तरफ गुनाह की दावत है, सड़कों पे निकलो तो बेपर्दगी है, टीवी है, पोस्टर है, मोबाइल है, जहां देखो औरियानियत है, शहवात को भड़काने के असबाब बेशुमार हैं। ऐसे माहौल में अपनी ख्वाहिशात पे काबू रखना मुश्किल होता है। नौजवान ये सवाल किया करते हैं ना, आओ देखो कुरान मजीद की इस आयत में अल्लाह ताला ने उसका हल रखा है। अहले इल्म ने लिखा कि इस आयत में अल्लाह ताला ने जो बात बताई है वो बात यह है कि आदमी अगर ख्वाहिशात की गुलामी छोड़ना चाहता है उसे नमाजों की पाबंदी करनी शुरू करनी चाहिए। आप नमाजों के पाबंद हो जाएं, आपके लिए अपनी ख्वाहिशात पे काबू रखना, मुकाबला करना और उनसे छुटकारा पाना आसान हो जाएगा। और अगर आपने नमाजों में कोताही की फिर ख्वाहिशात का हमला आपके ऊपर दोहरी कुव्वत के साथ होगा। इन दोनों में बड़ा गहरा रिश्ता है अल्लाह के बंदो। अगर नमाज में दिल नहीं लगता है ख्वाहिशात पे कंट्रोल रखो, और अगर आपको ख्वाहिशात पे कंट्रोल रखना है अपनी नमाज की हिफाजत करो। इन दोनों में बड़ा गहरा रिश्ता है। इसका दूसरा मतलब ये भी हुआ मेरे भाइयों, अपने घर के अंदर अगर हम दीनदारी लाना चाहते हैं अपने घरों में नमाजों की हिफाजत करो। हमारा समाज बड़ा अजीब है, हमारा समाज बड़ा अजीब है। शादी हो गई माँ बाप बच्चे को नमाज के लिए जगाना छोड़ देते हैं, शादी हो गई लोग माँ बाप अपने बच्चों की दीनदारी के बारे में फिक्र करना छोड़ देते हैं। नहीं अल्लाह के बंदो, आप जिम्मेदार हैं, आपके घर में जब तक हैं आपको अपने बच्चों की नमाज की फिक्र करनी चाहिए, आपको और हमको इस नमाज के सिलसिले में फिक्रमंद रहना चाहिए। वअमुर अहलका बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा, तुम अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दो और उस पर जमे रहो कि यहां से तुम्हारी अपनी जिंदगी के अंदर तब्दीली आएगी। इन्नस्सलात तन्हा अनिल फहशाय वल मुनकर, नमाज बेहयाई और मुनकरात से रोकती है। मेरे भाइयों आजमा कर देखो, तुम नमाजों की पाबंदी करोगे तुम्हारी हजार खामियां खत्म हो जाएंगी। सिगरेट नोशी की आदत है, नमाजों के पाबंद हो जाओ खुद तुम्हें महसूस होगा बदबू लेकर नमाज में मुसल्ली के बाजू नहीं खड़ा हो सकता। पहले हो सकता है कम करोगे, सिगरेट पीना कम करोगे, फिर उसके बाद छोड़ दो। एक चीज तय कर लो, किसी भी सूरत में नमाज बाजमात नहीं छूटेगी। आप यकीन करो आप एक नमाज को छोड़ने से परहेज करेंगे यह नमाज आपकी हजार खराबियां खुद ब खुद छुड़ा देगी। आपकी जिंदगी में बेहयाई के काम होंगे, आप नमाज में आएंगे आपका दिल नहीं लगेगा, आपको अपने आप पे अफसोस होगा कि ऐसी ख्वाहिशों की पैरवी करके क्या फायदा कि रब्बे जुल जलाल के सामने खड़ा हो लेकिन मेरा दिल मेरी नमाज में नहीं है। आपको अपने आप पे शर्मिंदगी होगी, आप अपने आप को गुनाहों से बचाएंगे। मेरे भाइयों इस किरदार को जिंदा करो कि यह नमाज मुसलह है, यह नमाज आपकी इसलाह करने वाली है। अपनी जिंदगियों में नमाजों की पाबंदी लाओ अल्लाह के बंदो। और मेरी माओ और बहनों आप पे जमात मस्जिद की हाजिरी फर्ज नहीं है लेकिन अव्वल वक्त में नमाज पढ़ने की जो फजीलत है वो आपके लिए भी है। आप अपने काम काज से ज्यादा अव्वल वक्त में नमाज की पाबंदी करने की कोशिश करो। और खास तौर पर मेरी माओ मेरी ये गुजारिश याद रखना, अपनी बेटियों को नमाज पढ़ने के लिए कहने के बजाय वक्त होने के साथ अपनी बेटी को अपने साथ लेकर नमाज पढ़ा करना।
तुम साथ लेकर नमाज पढ़ोगे ना तो फिर ये नमाज अपना कमाल दिखाएगी। भाइयों अगला मसला कि हम और आप अपने घर के माहौल को दीनदाराना माहौल कैसे बना सकते हैं। ये नुक्ता हजरत मौलाना मुख्तार अहमद नदवी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से मैंने सुना, लेकिन हकीकत यह है कि जिन लोगों ने आजमाया वाकई मानों में बड़ा कमाल का नुक्ता है अल्लाह के बंदो, वो क्या है कि आप अपने घर के माहौल को दीनदार बनाना चाहते हैं तो आपके घर के जो मामूलात जिंदगी है ना, सुबह से शाम के जो आपका रूटीन होता है ना, उसकी एक तरतीब होती है। आपका घर अगर कोई नौकरी पेशा आदमी है, उसके नौकरी के वक्त से निकलने से यानी अपनी जॉब के लिए निकलने से आधा घंटा पहले नाश्ता तैयार होता है, उससे एक घंटा पहले खातून खाना या दो घंटे पहले खातून खाना उठती है, जागती है, सारी तरतीब देखती है। बच्चे अगर स्कूल जाने वाले हों, कई लोगों के घर की तरतीबात बच्चों के स्कूल जाने आने से जुड़ी रहती है। हजरत मौलाना मुख्तार अहमद नदवी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से ये नुक्ता याद रखें कि उन्होंने ये बात कही, अगर आप अपने घर के मामूलात को और अपनी जिंदगी के मामूलात को पंज वक्ता नमाजों के औकात से जोड़ लेंगे ना, आपकी जिंदगी में खुद ब खुद दीनदारी आने लगेगी। कैसे जोड़ेंगे आप? आपको तय यह करना पड़ेगा हमारे घर में उठने का वक्त नमाज फजर से पहले का होगा, अल्लाह तौफीक दे तो तहज्जुद में उठेंगे, लेकिन अगर कमी रह जाए तो कम से कम नमाज फजर अजान फजर के साथ उठेंगे, सारा घर उठेगा, सारा घर उठेगा। और मैं कहूं आप ये बात समझ कर जाओ मेरी माओ बहनों, अगर आपकी मजबूरी भी है कि आप पे नमाज नहीं भी है कुछ मखसूस अय्याम में, तब भी आपके घर का ये मामूल बन जाए कि आप उठेंगे वही नमाज फजर के वक्त में, ये आपके घर का रूटीन होना चाहिए। आप अगर कारोबारी हैं, आप घर पे खाना कब खाने के लिए कब आते हैं? 2 बजे और 3 बजे नहीं, आपकी तरतीब ऐसी होनी चाहिए नमाज जोहर पढ़ के मैं घर जाऊंगा खाना खा के फिर दुकान आऊंगा, या आप देर से खाना चाहते हैं तरतीब ऐसी होनी चाहिए मैं घर जाके खाना खाऊंगा फिर उसके बाद नमाज असर के लिए मस्जिद आऊंगा, और आप असराने के लिए चाय नोशी के लिए घर जाना चाहते हैं तरतीब ये नहीं होनी चाहिए 5 बजे जाऊंगा 6 बजे निकलूंगा, नहीं तरतीब ये होनी चाहिए नमाज असर पढ़ने के बाद मैं घर जाऊंगा चाय नोशी करके आऊंगा। सोने का वक्त आज हमारा जमाना कैसा है मालूम है आपको? हमारे घर बार में कोई फला टीवी सीरियल के इतने बजे वो सीरियल खत्म होता है तो मेरा घर सोता है, फुला सीरियल खत्म होता है तो मेरा घर जो है सोता है। मेरे भाइयों ये सारी चीजें छोड़कर नमाज ईशा पढ़ के मेरा घर सो जाएगा, नमाज ईशा पढ़ के मेरा घर सो जाएगा। और जिन बच्चों के पास होमवर्क है क्लास वर्क है जो भी वर्क बाकी रहता है उसको पूरा करने का तरीका क्या है, रात में जल्दी सुला के नमाज फजर में उठा दोगे ना तो फजर के वक्त से लेके स्कूल जाने तक का वक्त उन बच्चों को भी इस्तेमाल करने का सलीका सिखाओ। मेरे भाई आप अपने मामूलात जिंदगी पंज वक्ता नमाजों के औकात से जोड़ लेंगे ना तो फिर आपके मेरे घर के अंदर माहौल खुद ब खुद दीनदारी का चला आएगा अल्लाह के बंदो। मेरे भाइयों अपने घर के मामूलात जिंदगी अपने घर को दीनदार बनाने के लिए अगली बात जिसका हम और आपको ख्याल रखना पड़ेगा वो क्या? भाइयों देखो हमेशा तामीर काफी नहीं होती, तामीर के साथ तखरीब के असबाब पे रोक लगाना भी जरूरी होता है, खराबी कहां से आती है उस पर नजर रखना भी जरूरी होता है। कैसे? देखो एक बात मैं आपको बताता हूं, हमारे समाज में हम और आप मस्जिद आते हैं, मदरसों में आते हैं, प्रोग्रामों में आते हैं, दुरूस में आते हैं, दीन सीख कर जाते हैं, और साथ में घर में टीवी रखा हुआ है, घरों में हमारे पास हमारे और हमारे बच्चों के पास ये स्मार्टफोन है या इंटरनेट के जरिए वसाइल, इंटरनेट के दूसरे कंप्यूटर के जरिए लैपटॉप के जरिए इनकी रसाई बहुत सारी। याद रखना मेरे भाइयों खैर एक तरफ से आ रहा है शर दूसरी तरफ से आए, घर का माहौल कैसे दीनदार बन पाएगा? आपको उन असबाब को रोकना पड़ेगा जहां से बुराई आपके घर में आ रही है, आपको उस पर कंट्रोल करने पड़ेगा जहां से खराबी आपके घर में आ रही है। आपको पता है आप टीवी पर फिल्मों में सीरियल में मोबाइल पर इंटरनेट पर सिर्फ आप एंटरटेनमेंट नहीं देखते, इस एंटरटेनमेंट के आड़ में आपकी जहनसाजी होती है, आपको इस दुनिया ही को सब कुछ समझ कर जीने वाला इंसान बनाया जाता है, ख्वाहिशात की गुलामी करने वाला इंसान बनाया जाता है, अल्लाह ताला को भूलने वाला इंसान बनाया जाता है, दीन को अहमियत न देकर दुनिया को अहमियत देने वाला इंसान बनाया जाता है। ये सिर्फ आपका टाइम पास नहीं, ये सिर्फ आपका एंटरटेनमेंट नहीं, ये आपके मेरे जहन के साथ खिलवाड़ है, ये मेरे और आपके दिलो दिमाग के साथ खिलवाड़ है। बुराई के इतने सारे दरवाजे खुले रखें और चाहे हमारा और आपका घर दीनदार बन जाए, नहीं बन पाएगा, नहीं बन पाएगा अल्लाह के बंदो। और मैं इस पहलू से भी कहना चाहूंगा बसा औकात एक और पहलू भी है इसी से जुड़ा हुआ कि खराबी कहां से आती है नजर रखो। आपके अपने जो दोस्त अहबाब हैं मर्दों के
या ख्वातीन की जो पड़ोसन है, रिश्तेदार है, रिश्तेदार नहीं है, जो आते जाते ना, उनके साथ गुफ्तगू करते हुए भी ख्याल रखो, कई बार फसाद उनकी तरफ से आता है। कैसे आता है पता है? मियां बीवी दोनों खुश हैं, राजी हैं, कोई शिकायत नहीं एक दूसरे से, और एक दूसरे से मुतमईन होकर जिंदगी गुजार रहे हैं। ऐसे माहौल में शौहर बाहर निकला, पड़ोसन आई, पूछा क्या हाल है, सब कुछ ठीक है, शादी के कितने साल हो गए, मिसाल कह रहा हूं, शादी का 10 साल हो गए, कब हुई थी शादी आपकी, कहेगा मिसाल के तौर पर अभी पिछले हफ्ते ही 10 साल हमने मुकम्मल किए। खातून खाना से, वो बाहर से आने वाली खातून पूछती है, शौहर ने आपको क्या गिफ्ट किया, क्या तोहफा दिया? अब बीवी अब तक राजी थी, उसे ख्याल भी नहीं था कि मुझे कोई तोहफा मिलना चाहिए। अब उस खातून ने पूछ लिया, बीवी के दिल में ख्याल आया, अब तो क्या पूरे दस साल में मुझे जो है वक्त नहीं दिया गया, पूरे 10 साल में मुझे तोहफा नहीं दिया गया। ये फसाद का ऐसा दरवाजा खोलता है कि बने बनाए रिश्ते भी बिगड़ने लगते हैं और बने बने रिश्ते भी बिखरने लगते हैं। मेरे भाइयों, ऐसे जितने असबाब आपके दोस्तों में, आपकी सहेलियों में है, उन पर नजर रखिए कि यहां से आपके घरों के माहौल को बिगाड़ा जाता है। मेरे भाइयों देखो, आप और मैं अगर अपने घर को दीनदार बनाना चाहते हैं ना, एक काम लाजिमन हमें करना पड़ेगा। वो काम क्या है? ये काम ये है कि आपका हमारा इल्म से रिश्ता होना चाहिए, इल्म हासिल करने से रिश्ता हो। कैसे रिश्ता? मस्जिद से ताल्लुक रखें, मस्जिद से आपको इल्म मिलता है, अल्लाह ने तौफीक दी है तो छोटे मोटे दीन के जो कोर्स होते हैं मुख्तलिफ जगह पे पढ़ाए जाते हैं, ऑनलाइन भी पढ़ाए जाते हैं, मस्जिदों में पढ़ाए जाते हैं, मुख्तलिफ किस्म के कोर्स घर के मर्द हजरात भी करें, औरतें भी सीखें, और इन सब से आगे बढ़कर उलमा से ताल्लुक रखें। आपकी जिंदगी में उलमा से ताल्लुक रहना चाहिए। मेरे भाइयों, आपका घर अगर दीनदार बनना है तो आपके घर में उलमा से रिश्ता होना चाहिए। या तो आप खुद अल्लाह के फजल व करम से आलिम बन जाएं, अपने घर में आलिम बना लें, और अगर आपके घर में कोई आलिम नहीं तो तलब इल्म की राह में आप लग जाएं, इल्म सीखते हुए जिंदगी गुजारें, और अगर ये भी नहीं हो पाता तो फिर तीसरे दर्जे में कम से कम किसी न किसी आलिम से आपका रिश्ता होना चाहिए। याद रखें, उलमा से रिश्ते का मतलब ये वो बात नहीं जो बाबाओं से रिश्ता होता है। हमारे यहाँ हिंदुओं के यहाँ, गैर मुस्लिमों के यहाँ घर का एक स्वामी होता है, सारे फैसले स्वामी ने जो कह दिया वही फैसला, और बाबाओं से ताल्लुक होता है, बाबा ने जो कह दिया वही घर का फैसला। ये रिश्ते की बात नहीं कर रहा हूं, उलमा से वो ताल्लुक रखो जिस ताल्लुक के नतीजे में आपकी जिंदगी में इल्म आए, आपकी जिंदगी में बसीरत आए, आपकी जिंदगी में दीन की सही रहनुमाई आती रहे। ऐसा ताल्लुक अपनी जिंदगियों के अंदर कायम रखो। और ये ताल्लुक किससे रखना चाहिए? सबसे पहले आपकी अपनी मस्जिद के मुसल्ली और आपकी मस्जिद के इमाम से रखिए। मैं एक बात कह दूं, हमारे और आपके जमाने में सेलिब्रिटी कल्चर है, सेलिब्रिटी कल्चर उलमा के साथ भी है। वो क्या होता है? जितने लोग होते हैं ना, फुला आलिम जो टीवी पे आते हैं, फुला आलिम जो बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंस में जाते हैं, फुला आलिम जो किसी और मुल्क में रहते हैं, फुला आलिम, उनसे हमारा ताल्लुक है। सेलिब्रिटी कल्चर नहीं है ये, ये इल्म सीखने की बात है। अल्लाह के बंदो, आपने आलिम से मोहब्बत रखी, ताल्लुक रखा, अच्छा किया, लेकिन अगर आप उनसे बराह रास्त इल्म हासिल नहीं कर रहे हैं, उनसे फायदा नहीं उठा रहे हैं, तो ये उलमा से मतलूबा ताल्लुक नहीं है। मतलूबा ताल्लुक ये है कि आप उस आलिम के इल्म से फायदा उठाते रहे हो। ये हमारे समाज में हमने देखा है, लोग ताल्लुकात बनाते बताने के लिए, फला मौलाना से मेरा ताल्लुक, मैं जब कॉल करूं वो उठा लेते हैं। फायदा क्या अल्लाह के बंदो? तुमने उनके इल्म से फायदा उठाया? उनके इल्म ने तुम्हारी जिंदगियों को आबाद किया, सवारा? अगर ये किया है तो बहुत अच्छा है। बड़े से बड़े आलिम से लेकर छोटे से छोटे आलिम और हाफिज से आप राबिता रखिए, लेकिन कम से कम ये लाजिमी होना चाहिए कि आपके मस्जिद के इमाम से आपके बच्चों का रिश्ता बड़ा गहरा होना चाहिए। आपके बच्चे नमाजों को आए तो आलिम से मुलाकात किया करें, आप नमाजों को आए जाएं तो आलिम से मिला करें, छोटी मोटी बातें उनसे पूछा करें, इससे आपके मेरे घर का माहौल दीनदार होगा। और आखिरी बात एक जुमले में कहकर खत्म करूं, ये सारी बातें तदबीर की थी भाई भाइयों, तदबीरें और भी हैं लेकिन ये बातें तदबीर की थी। तदबीर से आगे बढ़कर हम और आपको कातिब तकदीर अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं करनी चाहिए। हम बड़े कोताह वाके हुए, मोमिनों की सिफत अल्लाह ने बताई कि ये दुआ करते हैं, वल्लदीन यकूलून रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता अय्युन वजअलना लिलमुत्तकीन इमामा। ईमान वाले ये दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारी बीवियां, हमारी औलाद को हमारी आंखों की ठंडक बना दे। अपने घर के माहौल के लिए अल्लाह ताला से दुआएं किया करें। अपनी बीवी में कजी देखते हैं, अपने बच्चों में कजी देखते हैं, अपने घर के माहौल में बेइत्मीनानी और बेसुकूनी देखते हैं, आपकी जिम्मेदारी अल्लाह से दुआ भी करें।
तदबीरें अपनी जगह, लेकिन आप जानते हैं जहां तदबीरें भी नाकाम हो जाएं, वहां अल्लाह ताला की तकदीर के फैसले ही काम आते हैं। दुआ किया करें अपने लिए, अपने घर के लिए, अपने समाज के लिए, अपने मुल्क के लिए दुआ किया करें कि इस दुआ के रास्ते अल्लाह ताला बहुत ज्यादा खैर देता है। हम तदबीर के खोटे हो सकते हैं, लेकिन दुआओं में कोताही करके तकदीर के खोटे हमें नहीं बनना चाहिए। हाजिन गिरामी, ये कुछ मुंतखब बातें थी कि हम और आप अपने घरों के माहौल को दीनदाराना माहौल कैसे दे सकते हैं। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे, आप सभी हजरात और खवातीन को, तमाम सामीन को, जो भी इस्लामी तालीमात हैं उनको अपना कर अपने घरों को संवारने सुधारने की तौफीक अता फरमाए, और इस्लाम अपनी जिंदगी में लाकर इस दुनिया को भी संवारने और अपने आखिरत को भी आबाद करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।